मुझे अकेला छोड़ के चला गया। रुक तो, बहुत गंदा है तू। अरे आना, आगे बहुत मजा आएगा। यार यहाँ पे तो बहुत अंधेरा है और ऊपर देख कितना घना जंगल है। भाई, मुझे तो डर लग रहा है। जुमांजी जैसी वाइब आ रही है। वही आगे तो गुफा है, चला जाओ और भी अंदर चलते हैं। ये तो दो पहाड़ों के बीच में गुफा है ना यार, डर लग रहा है ना। वही, यहाँ हम फंस तो नहीं जाएंगे? यार पानी बहुत गहरा होता जा रहा है। हाँ, और मेरे पैरों में पत्थर भी चुभ रहे हैं। ओए चल, हम ना फाइनल पॉइंट पे पहुंच के जल्दी आ। अच्छा, ये फाइनल पॉइंट। यार यहाँ पे तो बहुत अच्छा व्यू है। हाँ, यहाँ से पानी बह रहा है और सारा आगे जा रहा है। अच्छा, यहाँ से पानी आ रहा है। ओए, पानी बहुत तेज आ रहा है। चल भाग यहाँ से, हम डूब ना जाए। अरे हाँ, बहुत तेज आ रहा है। भाग, चल चल, घर जाके मैगी भी खा रही है। भाई, मुझे मैगी की पड़ी है। मुझे लग रहा है